आज का टाइम का सॉफ्टवेयर चलाने के लिए आज का टाइम का पीसी बिल्ड कराओगे तब ना चलेगा एकदम स्मूथ। बैगन। आदम जमाना वाला कंप्यूटर रख के आज का सॉफ्टवेयर तो नहीं चला सकते भाई, इसलिए अपना सॉफ्टवेयर समय के साथ बदल लो, सॉरी पीसी बदल लो। खैर इसका कॉन्फ़िगरेशन है i5 का 12 जनरेशन प्रोसेसर, 8 GB का रैम, 500 GB का SSD है, 610 मदरबोर्ड और 500 वाट का पावर सप्लाई ये कैबिनेट के साथ। देख भैया जरूरी नहीं है कि यही सेम कॉन्फ़िगरेशन में भी तुमको पीसी बिल्ड कराना हो। तुम्हारा अपना कोई भी कॉन्फ़िगरेशन है तो डायरेक्ट एनसीएल कंप्यूटर का वेबसाइट पे जाकर व्हाट्सअप करो और अपना कोटेशन ले सकते हो। और हमरे से बिल्ड कराना है तो रांची वाला ऑफिस में डायरेक्ट आके पीसी बिल्ड करवा सकते हो। और बाहर से देख रहे हो तो डायरेक्ट ऑर्डर करो वेबसाइट से, जैसे कि ये पीसी का ऑर्डर बाहर से ही आया है।